एक बार गोलू विदेश से अपने घर एक ऐसा कुत्ता खरीद कर लाया जो बहुत समझदार था और सिर्फ सूंघ कर ही यह बता सकता था कि कौन हमारा अपना सगा संबंधी है। घर पहुंचते ही गोलू ने कुत्ते को आदेश दिया, जाओ जैक्सन, स्कूल से मेरे दोनों बच्चों को लेकर आओ। कुत्ता फौरन स्कूल की तरफ दौड़ गया, लेकिन काफी देर तक वापस नहीं आया। जब बहुत ज्यादा देर हो गई तो गोलू को चिंता होने लगी। उसकी पत्नी हाय तौबा करने लगी और तुरंत अपने पति गोलू के साथ अपने कुत्ते और अपने बच्चों को ढूंढने के लिए घर से निकल पड़ी। लेकिन तभी उसने देखा कि सामने से कुत्ता बच्चों के एक पूरे झुंड को घेरे हुए लेकर आ रहा है। इन सब बच्चों में से एक उसके पति गोलू की साली का, 2 उसकी नौकरानी के, 2 उसके पड़ोसियों के और 4 बच्चे उसकी सेक्रेटरी के थे। ये देखकर पत्नी गुस्से से चिल्लाते हुए गोलू से बोली, तो इसका मतलब ये सारे बच्चे तुम्हारे हैं? लेकिन तभी गोलू बोला, ये सब मैं बाद में बताऊंगा, पहले ये बताओ कि कुत्ता हमारे वाले बच्चों को लेकर क्यों नहीं आया।